वेट किया मैंने। बाद में बना लेना ना। हाँ रहता है यार। नीचे कर यार कैमरा थोड़ा सा गुलाम, तेरी मोबाइल से यार ये बीच में यार यार नीचे बैठ जाओ यार, थोड़ा सा थोड़ा कर दिया नीचे बैठ जाओ ना यार यार वाला तो गया ना बहुत बहुत फोटो बना लेंगे ना। रुक मिनट रुक मिनट गार्ड जी मैडम यार भाई जान नीचे कर लो यार जी मैडम क्या कर रहे हैं मैडम गार्ड में जब आके कैमरा थोड़ा सा नीचे करना है कार्ड दे कार्ड दे। इसका मतलब है यहाँ भी अपोजिशन है। 1 2 3 Thank you.
पाकिस्तान पीछे है ना, थोड़ा आगे कौन है? यार बस कर जा, नहीं इधर प्रसन्नता भी है, मैं बोलता जा रहा हूं भैया ना, आपने बनेगा सबका प्रेम सही बात है, बस थोड़ा ये ले मैच्योरिटी चेक के मजे आए कादी फोटो ले चेक बिफोर यार मैंने जमा तो किया मैंने यार यू कैन कभी कभी ओके मैडम जहाज के पास है, मिले आ तुम नीचे जी, मैडम नीचे हो आगे से हट आ जाए जी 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 पीछे हो जाए यार, ओके थोड़ा पीछे साल से पीछे था मीटिंग सोसाइटी ले टाइम साइन अगेन इट इज फॉर कोई फॉलो करना मत, दिस इज लिंक्ड टू एट पीस बस ये आधा शॉट है, धोखा लगता है यही चला है नींद का काम है यार बार बार भी, चलिए पीछे ये सीजन से लेना भाई क्या डॉक्टर फिरदौस आशिक आवान साहब हॉल में तशरीफ लानी होगी, इससे पहले वो एग्जीबिशन आप लोगों की आप बच्चों की देखी थी जो आपने पेंटिंग तालबात और साजा की उन काविशों को खराज तहसीन रही है, माशरे के अहम मौजूद को उजागर करने में अहम किरदार अदा किया है। खवातीन बहुत ज्यादा अहमियत है, बल्कि समाजी और कानूनी लिहाज से भी ये मौजूद में बैन मजाक हम आगी बर्दाश्त अमन का फरोग और शामिल है। मैं सबसे पहले मैडम بسم الله الرحمن الرحيم
جزاک اللہ. میں تمام معزز مہمانوں سے گزارش کروں گا کہ وہ قومی ترانے کے احترام میں اپنی نشستوں پر کھڑے ہوئے اللہ کے ہم قومی ترانے پلیز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترمہ ڈاکٹر فردوس عاشق اوان صاحبہ, معاون خصوصی وزیراعظم پاکستان برائے اطلاعات و نشریات, جناب قبلہ ایاز صاحب چیئرمین رچرڈ ڈپٹی ہائی کمشنر آف دی برٹش ہائی کمیشن, جمال محفل میں شریک ہونے پر ان کا مشکور ہوں اور ان کو ویلکم کرتا ہوں. میں جناب جمال شاہ صاحب اور ان کی ٹیم کا بھی خاص طور پر شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ان کے تعاون کے بغیر آج کی نمائش اور اس تقریب کو منعقد کرنا ناممکن تھا. میں پاکستان بھر سے آئے ہوئے مختلف یونیورسٹیوں کے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹس اور طلبہ کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ اس تقریب میں شامل ہونے کے لیے تشریف لائے. میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں. اس نمائش کے بارے میں بات کرنے سے پہلے میں مختصر طور پر حاضرین کو بتانا چاہتا ہوں کہ منسٹری آف انفارمیشن اور براڈ کاسٹنگ کا یہ جو ذیلی ادارہ ہے پاکستان پولیس کلیکٹیو, اس کا کام کیا ہے. ہم ملکی سطح پر تحقیق کر کے یہ معلوم کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہمارے ملک کے لوگ انتہا پسندی کے مضر اثرات کے بارے میں کتنی معلومات رکھتے ہیں. ان تحقیقی نتائج کی بنیاد پر ہم آگاہی مہم یا جس کو آپ کمپینز کہتے ہیں بناتے ہیں اور ان کی نشریات کرتے ہیں تاکہ انتہا پسندی کے مضر اثرات سے نمٹنے کے لیے لوگوں کی رہنمائی کی جا سکے. اس آگاہی مہم کے تحت ہم پاکستان کے مختلف اضلاع میں جا کر لوگوں سے ملتے ہیں, لوگوں کے لیڈروں سے ملتے ہیں, اور اس میں یونیورسٹی کے اور کالجز کے یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس بھی شامل ہیں. اس کے علاوہ ہمارا ادارہ سرکاری ملازمین اور جرنلسٹ کی تربیت بھی کرتا ہے کہ انتہا پسندی اور دہشت گردی کے معاملات پر کس طرح. ہم نے اس وقت تک تقریباً کچھ 4,000 سے زیادہ لوگوں کی ٹریننگ کر چکے ہیں. اب آج کی نمائش جس کی تھوڑی دیر پہلے وزیر اعظم کی معاون خصوصی برائے اطلاعات نے افتتاح کیا, ان تصویروں پر مشتمل ہے جو پاکستان کے مختلف یونیورسٹیوں کے طلبہ نے بنائی ہیں. فنون لطیفہ سے تعلق رکھنے والے ماہرین نے جن تصاویر کو بہتر قرار دیا ہے ان کو آج ہم نے نمائش میں شامل کیا ہے, جس میں کچھ طلبہ کو انعامات بھی دیے جائیں گے. یہ سب ہماری ایک سال کی کوششوں کا نتیجہ ہے. اس نمائش میں شامل تصاویر ان موضوعات کو اجاگر کرتی ہے جو منسٹری آف انفارمیشن کے مہمات یعنی کمپینز پر مشتمل ہے. اس میں احتیاط سوچ سمجھ کر دینے پر تصاویر ہیں, مذہبی ہم آہنگی پر تصاویر ہیں, امن کے موضوع پر تصاویر ہیں. اس نمائش کا مقصد نہ صرف آرٹسٹوں اور طلبہ کی حوصلہ افزائی کرنا ہے بلکہ یہ پیغام بھی دینا ہے کہ ہماری قوم اور نوجوان نسل دہشت گردی اور انتہا پسندی کو مسترد کرتے ہیں اور امن اور ترقی کے خواہاں ہیں. آرٹسٹ سماجی تبدیلیوں میں بڑا اہم کردار ادا کرتے ہیں. جسٹ بریفلی فار دی بینیفٹ آف دوز ہو ڈو ناٹ انڈرسٹینڈ اردو and particularly our guests here, I would just briefly mention what this exhibition is about. Painting exhibition is the result of our year-long efforts during which we reached out to around 27 universities in every province and region of the country. We gave them
the themes of the ministry's campaigns and also showed them short documentaries prepared for the campaigns. The paintings include those made by the students of fine arts departments and some by the students of other disciplines as well. We received about 1,000 paintings from all over Pakistan. A jury of experts viewed and selected around 100, which have been displayed. Some of the artists will be given prizes whose paintings disseminate desired impact. The purpose of today's event is both to recognize the efforts of the students as well as communicate that our youth rejects violence and violent extremism and wants peace and prosperity in the country. आखिर में मैं तमाम हाजरीन और ख़ास तौर पर मोहतरमा डॉक्टर फिरदौस आशिकवान साहिबा का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने आज की तकरीब में शिरकत की और सब लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप हमारी कावशों का हिस्सा बने। शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच। डॉक्टर फिरदौस आशिक अहवान साहिबा, मिस्टर रिचर्ड ग्रोवर डिप्टी हाई कमिश्नर ब्रिटिश एम्बेसी, डॉक्टर किबला यास साहब, शबीर अनवर साहब, आई वेलकम यू ऑल ऑन बिहाफ ऑफ PNCA टू दिस वंडरफुल इवेंट, द एग्जिबिशन एंड दिस प्रोग्राम। Since I'm an artist, therefore I'm biased towards art, I think, from a soft corner when I speak about art. But the fact is that art celebrates life in all its various manifestations. And there's no doubt that art is the best possible means of communication and an agent of change, because it has the capability and power to engage the individual with
his or her environment in a very intimate manner. This relationship, which is intimate, is at the same time critical and creative, which means that when you enter into this relationship, the force of art takes you on a trip of awareness. It informs you intimately, and that intimate information turns you into an agent of change, because by the virtue of that information you become aware. And awareness is something that makes you brave, that makes you generous, that makes you productive, and you want to contribute to life, which means that art turns you into an agent of change. And since time is, you know, very tight, I'll be very brief and compliment the organizers of this program to have arranged a beautiful exhibition and have engaged young people, the youth of Pakistan, into an activity which transpires a thought-provoking process into their minds. They start thinking about the issues that are confronted by them in the society, whether it's terrorism directly. Every Pakistani is intimately aware of terrorism. There are various you know, reasons and causes. Charity, if it is misused, is also one of one can become one of the reasons. So we have to be very, very cautious, very, very careful. We are very chivalric people. We love you know, being charitable, but we should make sure that our charity doesn't go you know, to pockets which can turn that charity into bullets and bombs and turn people into monsters. I'd produced and directed a film called Revenge of the Worthless, which was released in 2016. And the film was based on the Siege of Swat. The narrative of the film included, was based on true events that took place in 2019. And I'm aware of the ordeals of those people when I interview them. So we have to work very, very hard in order to combat these effects. You saw this young girl who went through a horrible experience. There are many, many people, many, many souls who have been tortured. We have to nurture them. We have to look after them. We have to encourage them to become productive beings. As for the National Painting Exhibition title, it in a way created a problem for us, because when this exhibition was announced, I started receiving calls from artists that you have announced an exhibition which is national exhibition, and we have not been informed. What kind of exhibition is this? And I had to tell them that this is a different national exhibition. But National Exhibition is a brand which is you know, the ownership of PNCA, and it involves the works of topmost artists and very, very talented emerging artists in Pakistan. I congratulate the organizers for having organized this very, very meaningful exhibition and this event. Thank you very much. Thank you very much, Anand Broadcasting, कि वो आएँ और अपने ख्यालात का आके इजहार करें. सो प्लीज़ वेलकम टू द चीफ गेस्ट. थैंक यू. नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फौज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. ऑनरेबल, टुडे इज़ वेरी इम्पोर्टेंट supporter and one of the participant and co-chief guest, and actually he must be the chief guest, Mr. Richard Crowder, Qibla Ayaz Saab, my very important and crucial ally, who is really
communicating on behalf of Government of Pakistan and heading this project, Mr. Shabbir Anwar Saab, DG, today's co-host, Jamal Saab, ladies and gentlemen, very good evening and assalamu alaikum. I know that it's a very important subject we are addressing, and presence of Qibla Iyaz Saab at stage, it clearly indicates that we can't overcome this religious extremism, terrorism, without the support of our religious clergy. And communication and connectivity is the only way forward that can really address this cancer in the society. Let me congratulate the efforts, and I must appreciate the students sitting in this hall. After overviewing the all that portraits, pictures displayed in the exhibition hall, I was discussing with Mr. Richard that see the potential. You know, it's the mindset that reflects in the colors, and colors, they speak themselves. You don't have to really iterate 100-minute speeches. Only one picture can reflect your mindset. And the all those portraits, they were clearly speaking that our society is a peaceful society. We believe in interfaith harmony. We believe in the rights of minorities. We believe in the Charter of Human Rights, the best Charter of Human Rights laid in Quran and practiced by our Holy Prophet Hazrat Muhammad, peace be upon him. And now, whatever was in Quran, it has been incorporated in UN resolutions. This is the credit of Muslim Ummah, that Islam is the true leader and preacher of human rights. But unfortunately, there are certain evil mindsets. They are not Muslims. They are in minorities, but they have hijacked the total concept, ideology and philosophy of Islam. They had distorted our face of Islam, and they had portrayed a very negative picture of Islam among the Western world and overall globally and internationally. These sort of exhibitions, they help us to communicate to the international community that Pakistani society, they are moderate people, they are true ambassadors of enlightened, moderate, progressive way forward of Qaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah, the founder of Pakistan. And I'm sure that the pain, the agony, all those sacrifices this nation has been gone through after this war on terrorism, it's the time really for the international community to recognize all those sacrifices of people of Pakistan. We have put our lives at stake to bring peace and stability in the region and to promote peace in the world. This must be appreciated at higher levels. And Mr. Richard, I must assure you that the collective peace program that you are carrying forward, this will help us really to overcome the challenge of extremism, terrorism. Our resolve as a nation is very important. It is beyond any support or any funds. This is inside commitment from our heart that we as a Muslim, we are the pleader of peace and we are the champion of peace.
मैं आपको कुछ अल्फाज, चूँकि मुझे अफगान सदर साहब का विज़िट है पाकिस्तान में तो ये रेलिवेंट है, मैं वहाँ जाना चाह रही हूँ, जल्दी में हूँ। लेकिन दो चीज़ें, चूँकि मैंने उधर बैठ के जब इनसे बात की तो ये ही अंडरस्टैंड उर्दू, एंड आफ्टर दैट व्हेन वी वर विजिटिंग द एग्जीबिशन वट एवर वॉज रिटन इन उर्दू ही वॉज रियली एक्सप्लेनिंग मी इन उर्दू। इसका मतलब ये है कि जो यहाँ पाकिस्तान में आता है ये उसके लिए मैंडेटरी है, उसके अपने कौमी मफाद में होता है कि वो जिसको यहाँ भेजते हैं पहले उर्दू सिखा के भेजते हैं। तो ये हमें अपने, ये हमारा कॉम्प्लेक्स होता है कि हम जहाँ जाते हैं हमारी कोशिश होती है कि हम कौवा चला हंस की चाल अपनी भूल गया, हम दूसरों को खुश करने में लगे हुए हैं, हम अपनी आइडेंटिटी, अपनी प्राइड, अपनी डिग्निटी, अपनी ओवरऑल जो फेस वैल्यू है उस पर कंप्रोमाइज़ कर जाते हैं। आज जो टॉक्स हुई आई वॉज पार्ट ऑफ दैट, इसलिए बताना ज़रूरी है, ये पीस के साथ लिंक्ड है, ये टेररिज्म के साथ लिंक है, ये एक्सट्रीमिज्म के साथ लिंक्ड है कि अफगान सदर का पाकिस्तान में आना हाई पावर डेलीगेशन के साथ, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान के साथ ओपनली बैठ के हर उस सोर और कोर इशू पे बात करना, इट क्लियरली इंडिकेट्स कि हम हर किस्म का चैलेंज का मुकाबला करने के लिए, उसको हेड ऑन हेड लेने के लिए, उसकी आंखों में, उस मसाइल की आंखों में आंखें डाल के उसको हल करने के लिए कैपेसिटी भी रखते हैं, कैपेबिलिटी भी रखते हैं और कमिटमेंट भी रखते हैं और लीडरशिप की विजन भी रखते हैं। क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त स्ट्रेटेजिकली जहां लोकेटेड है उसने दुनिया को अपनी तरफ मतवज्जो किया और अफगान सदर का ये कहना बार बार कि हम 40 साल से इस दर्द से, इस पेन से गुजर रहे हैं, अफगान वार जो थी उसकी वजह से अफगान कौम ने मुश्किलात बर्दाश्त की हैं, मसाइल का सामना किया है। मैं अपनी कौम को उसका क्रेडिट देती हूँ कि जब अफगानिस्तान में खून बह रहा था तो 35 लाख अफगान महाजरीन इस पाकिस्तान में आए और मेरे उन बहन भाइयों ने जिनके घर में अपने में कुछ था खाने को या नहीं, उन्होंने दिल खोल के, अपने बाजू खोल के अपने उन बहन भाइयों को वेलकम किया एट द कॉस्ट ऑफ देयर ओन चिल्ड्रन। और दुनिया के अंदर, पूरी दुनिया के अंदर आप अगर वो रेशो लें तो किसी मुल्क ने 35 लाख किसी भी महाजरीन को ना ओन किया और ना उनको अपनी सोसाइटी के सोशल फैब्रिक का हिस्सा बनाया। ये पाकिस्तान ने उसकी कीमत भी अदा की है उस भाईचारे की, उस मोहब्बत की, कि हमारी सोसाइटी के अंदर जो चैलेंजेस आए, जो एक्सट्रीमिज्म आया, जो टेररिज्म आया, वो क्रॉस बॉर्डर आया, वहाँ से आया और हम दुनिया को पूरा मन बनाते बनाते घर को आग लगी, घर के चिराग से हमने अपने इस माशरे के अंदर जो रेडिकलाइजेशन का, एक्सट्रीमिज्म का और अनफॉर्चुनेटली वो इश्यूज़ जो हमारे थे ही नहीं, वो इश्यूज़ जो आज भी हमारे किसी तरह भी हमारे माशरे की माशरती रवायात, हमारे रिलीजियस वैल्यूज़, हमारा ओवरऑल एक पाकिस्तानी की हैसियत से शनाख्त, हम मॉडरेट प्रोग्रेसिव मुस्लिम होने पे फ़ख्र करते हैं। लेकिन ये कहाँ से आया, कौन लाया, क्या हुआ, ये एक लंबी बहस है। आज ये हुकूमत इमरान खान साहब की ज़ेरे कर क़यादत पुरज़म है कि मुआशरे से हम तमाम स्टेक होल्डर्स को अफवाज पाकिस्तान की मदद से, अपनी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज की सपोर्ट से इस कैंसर का मुआशरे से खात्मा कर चुके हैं और जहाँ जहाँ पॉकेट्स हैं, जहाँ जहाँ कुछ थोड़े बहुत रेमिनेंट हैं,
उनका सफाया करने के लिए दिन रात कोशा है। अब इस किस्म की पेंटिंग्स को क्या ज़रूरत पड़ती है हमें कि हम क्यों, ये हमारा फ्यूचर बैठा हुआ है, ये मेरे बच्चे जो मेरी कौम का फ्यूचर है, इन बच्चों ने जिस माहौल में आँख खोली वहाँ पे उन्होंने खून बहते देखा, वहाँ उन्होंने एक स्पेसिफिक एनवायरनमेंट में खौफ के माहौल में स्कूलों में जाना और स्कूलों से बाहर आना, और एपीएस वाकये के बाद हमारा जो स्कूलों के बाहर गार्ड के पहरे थे वो एक माइंडसेट को रिफ्लेक्ट कर रहे थे कि हमें किसी से ख़तरा है। और वो बच्चा जब एक बहुत ही सिक्योर्ड माहौल में उस स्कूल की बाउंड्री में दाखिल होता है तो वो एक सोच ले कर दाखिल होता है कि मेरी ज़िंदगी दाव पे है, उसके पेरेंट्स जो उसको छोड़ के जा रहे होते हैं, जब तक वो बच्चा वापस नहीं आता था वो पेरेंट्स उनके दिल धड़कते रहते थे कि मेरा बच्चा खैरियत से घर आए। जब ऐसे माहौल में इस तरह की सिचुएशन में सोसाइटी की एक नस्ल जवान होती है तो उस सोसाइटी के ऊपर उसका इम्पैक्ट आता है, वो नस्ल जो है उसकी सोशो कल्चरल रिलीजियस वैल्यूज़ कंप्रोमाइज़ हो जाती हैं, और जो असल उसके अंदर पाकिस्तानी छुपा हुआ है वो दब जाता है। लेकिन अल्टीमेटली आपने देखा कि एक होता है कि मसाइल से पीछे छुपना और उसको कारपेट के नीचे डालना और उसकी ओनरशिप ना लेना। नेशनल एक्शन प्लान जब इस कौम पे मुश्किल आई तो तमाम सियासी जमातों ने, पूरी कौम ने क्रॉस द बोर्ड एक पैगामे पाकिस्तान के नाम से डॉक्यूमेंट बनाया और एक रिजॉल्व बार बार उस कमिटमेंट को दोहराया कि हमने अपने मुआशरे से इस तरह की सोच को ख़त्म करना है, हमने पाकिस्तान में इंटरफेथ हार्मनी को प्रमोट करना है, हमने पाकिस्तान में जो असल इस्लाम का पैगाम है उसको आम करना है, हमने इस्लाम चंद हाथों में जो यरगमाल हुआ हुआ है हमने उसको उनसे आज़ाद करवाना है, और हमने माइनॉरिटी ने मेजॉरिटी की सोच को गिरवी रखा हुआ था, वो मेजॉरिटी यरगमाल बनी हुई थी चंद माइनॉरिटी के माइंडसेट के हाथों, तो हमने जब ये अज़म किया बहसीत कौम बहसीत मुल्क, तो आपने देखा कि जब कौमें इकट्ठी होकर कुछ कर गुजरने का फ़ैसला करती हैं और वो भी वो कौम जो पाकिस्तानी कहलाती है, तो फिर हर मुश्किल को वो पाँव के ठोकर से रूंधती आगे बढ़ती जाती है। और आज आप सबको क्रेडिट जाता है मीडिया समेत कि आपने इस मुल्क के अंदर उस खौफ की फ़जा को ख़त्म कर दिया। आज आपका पाकिस्तान महफूज पाकिस्तान है, आज आपका पाकिस्तान एक ऐसा बदलता हुआ पाकिस्तान है जिसके अंदर रूल ऑफ लॉ है। आज आपके इस नए पाकिस्तान में आपका सुपरमेसी ऑफ इंस्टीट्यूशंस हैं, और इस पाकिस्तान में जब इंस्टीट्यूशंस एम्पावर्ड हैं तो फिर आप देखेंगे कि आहिस्ता आहिस्ता जो चैलेंज जिससे गुजर रहे हैं आप, इकोनॉमिक चैलेंज, अगला आपका फोकस इस कौम का और रिजॉल्व और कमिटमेंट इकोनॉमिक चैलेंज को एड्रेस करना है। और मैं आपको यकीन दिलाती हूँ कि ये मेरे बच्चे जो आज परेशानी के माहौल में, मुझे पता है इनकी पॉकेट मनी भी श्रिंक हुई हुई है, जब पेरेंट्स की पॉकेट मनी कम होती है, ये मेरी बहनें बैठी हैं बेटियाँ बैठी हैं, ये वजीर ख़जाना है अपने अपने घर की, तो जब ख़जाने के अंदर पैसे का शॉर्ट होते हैं कम हो जाते हैं तो मेरे भाइयों की पॉकेट पे बोझ आता है, तो अल्टीमेटली क्राइसिस जन्म देता है क्योंकि फ्रस्ट्रेशन बढ़ती है घर के, वो जब बजट डिस्टर्ब होते हैं आपकी तरजीहात तब्दील होती हैं तो फिर थोड़ी बहुत हलचल घर में नज़र आती है। यही सूरत हाल पाकिस्तान की है इस वक्त कि आपके ख़जाने के अंदर कंस्ट्रेन है, आपका ख़जाना ड्यू टू मल्टीपल रीजंस वो स्क्वीज़ हो गया, फिस्कल स्पेस कम हो गई, और जब आप अपनी प्रायोरिटी सेट करने जा रहे हैं तो हमें सबसे पहली प्रायोरिटी इस कौम को, इस आवाम को
इमरान खान को जिन्होंने मैंडेट दिया उनको रिलीफ देना है, लेकिन फिस्कल स्पेस कम होने की वजह से, जेब में पैसे कम होने की वजह से कर्जे जिन्होंने हमसे वापस लेने हैं, ये ऐसे ही है कि आपने आपका क्रेडिट कार्ड हो और कोई और उस पर दिल खोल के शॉपिंग कर गया हो, और जब आपकी बारी आए आप घर आए तो जहाँ जहाँ से उसने चीज़ें खरीदी हों, जिस जिस शॉपिंग मॉल से, जिस जिस मार्केट से, जिस जिस दुकान से, वो बिल लेके आपके घर के बाहर खड़े हो जाए कि हजूर ये इस क्रेडिट कार्ड से शॉपिंग हुई है, पेमेंट दें। तो इसी तरह हमसे पहलू ने दिल खोल के एक ऐसे क्रेडिट कार्ड से शॉपिंग की जिसकी अब बिल देने की बारी इमरान खान और उसकी हुकूमत की आई हुई है, और मुझे पता है ये ओवर बिलिंग हुई हुई है। क्रेडिट कार्ड में इतनी जान ही नहीं थी, क्रेडिट कार्ड की इतनी जो है वैल्यू ही नहीं थी, लेकिन वो धड़ाधड़ खरीदारी करने वाले, क्रेडिट कार्ड तो कन्फिस्केट हो ही गया, वो तो जहाँ जाना था वहाँ चला गया, लेकिन उसके बाद जो कर्जे लेने वाले बाहर खड़े हैं उनको आपने कर्जा दे वापस करना है, और उसके लिए दो ही तरीके हैं कि या आप अपने घर के अंदर जो आमदनी है उसको बढ़ा लें, या आप अपने खर्चे कम कर लें। एक वक्त में दो चीज़ें नहीं हो सकती, दोनों में से आपको एक चीज़ को पहले करना है। तो जब आप खर्चे कम करने की बारी आई तो आपने देखा कि आपकी हुकूमत ने, आपकी कैबिनेट ने, सबसे पहले प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने 10% अपनी तनख्वाहों पे कट लगा के और खर्चे कम किए, और जहां आमदनी बढ़ाने की बात आई तो फिर उसके लिए आपको मल्टीपल इनिशिएटिव्स लेने हैं, रेवेन्यू जनरेशन की तरफ जाना है, टैक्स रिफॉर्म की तरफ जाना है, और आपने ही इसी कौम ने उस रिफॉर्म्स का हिस्सा बन के अपनी इकॉनमी को डॉक्यूमेंट करना है और टैक्स पेयर सोसाइटी की तरफ ट्रांसफॉर्म करना है, उस कल्चर को मुतारफ कराना है। तो जिस तरह आपने दहशतगर्दी के फ्रंट पे इस मौशी दहशतगर्दी का भी मुकाबला, आपने वो ह्यूमन दहशतगर्दी का मुकाबला किया, उस माइंडसेट कुछ कस दी, अब वक्त आ गया कि आपने उस मौशी दहशतगर्दी को भी चैलेंज करना है और उसको शिकस्त देना है। इमरान खान की क्यादत में मैं आपको एश्योर करती हूँ कि वो दिन दूर नहीं जब पाकिस्तान की पर कैपिटा इनकम बेहतर होगी, जब वहाँ चोरी चिकारी नहीं होगी, डाकाजनी नहीं होगी, आपकी अमानतों में खयानत नहीं होगी, आपके कौमी ख़जाने की देखभाल एक दयानतदार ईमानदार शख्स करेगा, तो फिर आपके वसाइल आप पे खर्च होंगे। थोड़ा सा उसके लिए सब्र की ज़रूरत है, और इंशाल्लाह ये श्योर यू कि आपकी इस आने वाली नस्ल का मुकदमा हम लड़ रहे हैं, और इनके हकूक को इनकी दहलीज तक पहुंचाना हमारी जिम्मेदारी है, और इमरान खान की क्यादत में ये पाकिस्तान आगे बढ़ेगा, और आपको मायूस चेहरों पे, जो मायूस हैं उन पर मुस्कुराहटें बखेरेंगे हम, और इंशाल्लाह जल्द बखेरेंगे। मैं आप सब की दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ, क़िबला याज साहब आपका और हमारा एक चोली दामन का साथ है, क्योंकि कम्युनिकेशन एंड कनेक्टिविटी जो है वो बहुत ज़्यादा गलतफहमियों को ख़त्म करने का ज़रिया बनती है। अगर आप जो असल इस्लाम के प्रिंसिपल्स, वैल्यूज़ और ह्यूमन प्रैक्टिसेस हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सीरत तैयबा है, हयात तैयबा है, वो हमारे लिए रोल मॉडल है। मेरी बेटियां बैठी हैं सीरत फातिमा सलामुल्लाह अलैह, वो हमारे लिए रोल मॉडल है। तो हमें मगरब की तरफ नहीं जाना, हमें सबसे ज़्यादा अगर कोई मज़हब किसी को हक देता है औरत को तो वो इस्लाम है, और इस्लाम सबसे पहले ख़वातीन के इस्तेहसाल को रोकने के लिए आया था, और सबसे ज़्यादा राइट्स इस्लाम में हमारे हैं जो हाईजैक हुए हुए हैं, आहिस्ता आहिस्ता वो राइट्स हम वापस लेंगे, और इंशाल्लाह आपको वुमन एम्पावरमेंट के ज़रिए पाकिस्तान की तमीर व तरक्की में एक इम्पॉर्टेंट आर्गन के तौर पे सामने लाएंगे। क़िबला याज साहब, मैं आपको खराज तहसीन पेश करती हूँ कि इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने
जिस तरह इज्तिहाद करने का सिलसिला शुरू किया, ये हमारे मुआशरती रवैयों को दुरुस्त सिमत पे इस्तवार करने के लिए अश ज़रूरी है। आप इस्लाम की ट्रू डेफिनेशन करते हुए जो फैसले कर रहे हैं, ये जुरत चाहिए, स्टेटस को चैलेंज करने के लिए हिम्मत चाहिए, कमिटमेंट चाहिए, और ये वही कर सकता है कि जिसका ईमान मजबूत होता है, और ईमान उसका मजबूत होता है जो पहले खुद इस बात पे कन्विंस हो कि वो काज के साथ है। जो हक के साथ होता है, हक की काज के साथ होता है, अल्लाह उसके दिल में ईमान रख देता है, और जिसका ईमान मजबूत होता है उसको अल्लाह जुरत और हिम्मत देता है। और जिसके अंदर चोर होता है, जो अंदर उसको पता होता है कि उसकी काज वीक है, वो बुजदिल होता है, तो बुजदिल लोग कभी जुरतमंदाना फैसले नहीं कर सकते। आप काज को प्रमोट कर रहे हैं, ट्रू काज ऑफ इस्लाम जो है, आप उन तमाम कवानीन के अंदर जो इज्तहाद करके जिद्दत ला के इस्लाम का जो असल चेहरा है वो मार्केट कर रहे हैं, ला रहे हैं। रेजिस्टेंस आ रही है, आपको भी रेजिस्टेंस आ रही है, लेकिन जो हकीकत है, जो सच है, जो हक है, उसके लिए हमें जद्दोजहद करते रहना चाहिए, और यही आपका और हमारा काम है। मैं तमाम यहाँ तशरीफ़ फरमा पार्टिसिपेंट की दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ, और अपने तमाम अफराद को मुबारकबाद देती हूँ। अल्लाह ब्लेस यू ऑल। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। बहुत शुक्रिया जी। थैंक यू वेरी मच मैडम। हमने कुछ सिलेक्टेड बच्चों को तमाम डिस्ट्रिक्ट में से बुलाया हुआ है, जो जिन्होंने बहुत अच्छी पेंटिंग्स जो बनाई। मैं क्विकली उनके नाम लेता जाऊंगा। सबसे पहले रावलपिंडी इस्लामाबाद के स्टूडेंट्स हैं, आप प्लीज़ आप स्टेज पर इकट्ठे आ जाएँ ताकि हम एक ही दफ़ा आपसे मैडम से इसकी प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो हम लोग करवा लें। मिस्टर मोहम्मद महद खली मस्ती लारेब रहीम फ्राम फातिमा जनाब वुमेन यूनिवर्सिटी रावलपिंडी, रोशनी तस्कीद फ्राम फातिमा जनाब वुमेन यूनिवर्सिटी, हीरा मरियम फ्राम फातिमा जना। तो मेरे पास कुछ और लिस्ट भी है जो हमने दूसरे डिस्ट्रिक्ट से बच्चों को इनवाइट किया है। उसमें सबसे पहले खालिदा अमीन है हमारे पास कोयटा से, सरदार बहादुर खान वुमेन यूनिवर्सिटी। उसके बाद मोहम्मद आसिफ हैं हमारे पास ब्यूटम यूनिवर्सिटी, ये भी शहीद बेनजीर भुट्टो वुमेन यूनिवर्सिटी पेशावर से हैं। उसके बाद हमारे साथ हैं हसन चना, ये यूनिवर्सिटी जामशोरो सिंध रिया यूनिवर्सिटी मुल्तान, एंड समरीन मुश्ताक फ्राम गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी फैसलाबाद। मैं इसके साथ साथ कुछ ओके समी क्विकली आई वुड लाइक टू डिस्कस द टीम। मिस सुशीन और मिस मदीहा जो आई, यू कैन कम ऑन द स्टेज प्लीज, जल्दी से जाहिद आप भी आ जाओ। ओके, तो सबसे पहले अहमद उमर एंड मिस्टर हसन इकबाल प्लीज। मैडम करेंगे, बाकी कितने बाकी सारे करेंगे, मैं चली जाऊंगी। ठीक है, मिस Zunaria from National College of Arts, Rawalpindi. Ms. Khalda Amin from Sardar Bahadur Khan Women University, Quetta. ये कितनी अच्छी इन्होंने पेंटिंग बनाई हुई थी जो हमारी जूरी मेंबर्स थे।
سیدہ فاطمہ نور دا ملینیم یونیورسل کالج اسلام آباد. محمد آصف ویوٹمز کوئٹہ. اوکے ग्रुप फोटो के लिए आप लोग आगे आ जाए प्लीज. अभी मैडम तो निकल रही है, बाद में बुलाते हैं, अभी आप बैठे. एचओडी से मैं स्पष्ट करूंगा, वो भी ग्रुप फोटो के लिए स्टेज पर आ जाए प्लीज क्विकली. जल्दी से, जल्दी से आगे चले जाए. आप प्लीज थोड़ा साथ हो जाए. करते हैं, करते हैं. आप प्लीज उस साइड पर मैडम सही है, उस साइड पर आ गए. आप आगे ऊपर आ जाए. एचओडी से मैं रिक्वेस्ट करूंगा आपको स्टेज पर आ जाए और तमाम स्टूडेंट्स भी यहीं रहें. बाकी मैं रिक्वेस्ट करूंगा डॉक्टर किबला अयाज साहब.